एक दिन छोटी चिड़िया को जमीन पर रोटी का टुकड़ा मिला। वह बहुत खुश हुई और बोली, वाह, अब मैं आराम से खा सकती हूँ। तभी एक भूखा कुत्ता वहां आया। उसकी आंखें उस रोटी पर टिक गईं। चिड़िया ने सोचा, अगर मैं सब खा लूंगी तो ये बेचारा भूखा रह जाएगा। उसने रोटी का आधा हिस्सा कुत्ते को दे दिया। कुत्ते ने खुशी से अपनी पूंछ हिलाई और बोला, धन्यवाद छोटी चिड़िया। चिड़िया मुस्कुराई और बोली, खुशी बांटने से ही बढ़ती है। सीख, दूसरों से बांटना सबसे बड़ी नेकी है।